نبي بعدي ولا آله وأصحابه الذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله تبارك وتعالى: وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عيسى لم يمت وإنه راجع إليكم قبل يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے واجب الاحترام معزز سامعین نظام اور دنیا بھر میں مختلف مقامات پر سماعت فرمانے والی ہماری معزز ماؤں اور بہنوں، آج کی ہماری گفتگو کا جو موضوع ہے وہ سیدنا عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے ہمارے موجودہ دور کے ایک معاصر مذہب جسے قادیانیت کہا جاتا ہے، ان کی دشمنی کے وہ اسباب ہیں، وہ عوامل جن پر آج کی اس نشست میں انشاءاللہ العزیز گفتگو ہوگی، اور بعد ازاں کچھ سوالات جو مختلف اوقات میں ہمارے دوست و احباب کی طرف سے، ہماری بہنوں کی طرف سے ہمارے ادارے کو موصول ہوئے، ان سوالات کے جوابات انشاءاللہ العزیز آخر میں دیے جائیں گے. معزز سامعین، عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اللہ تعالیٰ کے جتنے انبیاء اکرام کا تذکرہ کتاب اللہ میں موجود ہے وہ بھی، اور جن انبیاء کا تذکرہ موجود نہیں ہے، ان سب کے بارے میں مسلمانوں کا جو نظریہ ہے، جو عقیدہ ہے، وہ محبت، عقیدت اور ان سب پر ایمان رکھنے کا عقیدہ ہے. اور ہم مسلمان جب آخری نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تو گویا کہ ہم نے سب نبیوں پر ایمان لایا اور ہم نے کسی نبی کی تکذیب نہیں کی. قرآن پاک میں 25 یا بعض اقوال کے مطابق 26 کے قریب جو انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ موجود ہے ان پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں، اور ان نبیوں میں سب سے زیادہ جس نبی کے ساتھ اس امت کا اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد واسطہ پڑتا ہے، یا جن کے ساتھ ہمارے معاملات لگے ہوئے ہیں، جن کے ساتھ ہمارے معاملات جڑے ہوئے ہیں، وہ سیدنا عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات مبارکہ ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: انا اول الناس بعیسی ابن مریم، میں لوگوں میں سب سے زیادہ قریب جو ہوں وہ عیسیٰ ابن مریم کے ہوں. یہ دو وجوہات سے ہے، ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے جو نبی ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں، اور حضرت عیسیٰ کے بعد ہمارے نبی تشریف لائے، اور دوسرے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد کچھ ایسی مہمات ہیں جن کا تعلق عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کے ساتھ ہے، وہ تشریف لائیں گے، اور اس کائنات کے نظام کے کلوز ہونے سے پہلے پہلے ان مہمات کو سر انجام دیں گے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام آ کر. اور اس وقت ان کی حیثیت یعنی منصب کے اعتبار سے تو وہ نبی ہوں گے، اور ڈیوٹی کے اعتبار سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر تشریف لائیں گے. چونکہ انگریز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں اور ان کے مذہب کو اپنا، ان کے دین کو اپنا دین کہتے ہیں، اس بات میں کہاں تک سچائی ہے یہ ایک الگ موضوع ہے کہ جو عیسائیت ہے ان کی سند حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام تک نہیں پہنچتی. ان کا سارا دین جو موجودہ دور میں عیسائیت دنیا کو متعارف کروا رہی ہے، ان کا یہ سارے کا سارا دین پولس مسیح پر جا کر رک جاتا ہے. یہاں پر یہ بات بھی نوٹ کرنے کی ہے کہ تاریخ اور تنقید میں دو باتوں کو ذہن میں رکھا جائے، کسی بھی مذہب یا کسی بھی قوم کے نظریات سے براہ راست الجھنے سے پہلے اگر اس نظریے کی تاریخ کو دیکھ لیا جائے، اس نظریے کی جو ڈیٹ آف برتھ دیکھ لی جائے، تو بہت سارے معاملات انسان کے لیے سمجھنا آسان ہو جاتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر عیسائیوں کا جو کفارے کا عقیدہ ہے، یا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ابن اللہ ہونے کا عقیدہ ہے، اکانیم ثلاثہ کا نظریہ ہے، ان سارے نظریات کو اگر ہم بجائے اس کے ان نظریات پر بحث کریں، ہم ان نظریات کی اگر تاریخ کو دیکھیں تو یہ تاریخ عیسیٰ علیہ السلام تک نہیں پہنچتی. اسی طرح روافض کے جتنے بھی
ऐसे नज़रियात हैं जो अहले सुन्नत से हटकर, अहले इस्लाम से हटकर हैं, उन सब नज़रियात की अगर हम तारीख को खोल कर देखें, खंगालें कि ज़रा इन नज़रियात की तारीख और सनत में बतला दें, तो अइमाए अतहार जो अइमाए अहले बैत उन तक इनके किसी भी बातिल नज़रिए की सनद और ताईद नहीं पहुँचती, तारीख नहीं पहुँचती। अब यहाँ पे हमें कादियानियत पर गौर करने से पहले कि कादियानियों को बाकी अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम से तो उन्होंने जो दुश्मनी करनी थी सो की, लेकिन ख़ास तौर पर सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम से इनकी नफरत के असबाब क्या हैं? ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के पीछे कादियानियत हाथ धोकर क्यों पड़ी थी? कभी उनकी वफात के चक्कर में, कभी उनको यानी उनके किरदार कुशी के हवाले से, कभी इस तरह के ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल हो चुके हैं, फौत हो चुके हैं, कभी उनको खाना बदोश दिखलाते, और किसी वक्त जब हर तरफ से बेबस हो जाते हैं तो मिर्ज़ा गुलाम मोहम्मद कादियानी साहब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बबांगे दोहल कहते हैं कि हमारा दुनिया में आना सिर्फ दो मकासद के लिए है, एक मैं शैतान को कत्ल करने के लिए आया हूँ और एक नबी यानी ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल करने के लिए आया। ये जुर्म अल्लाह ने यहूदियों का बतलाया था कि कौमी यहूद का ये जुर्म है, उनकी ये आदत है कि वो अल्लाह के नबियों को नाहक कत्ल किया करते थे, अम्बिया के मुबारक खून से अपने हाथों को रंगा करते थे। और ये जुर्म मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी में पाया जाता है कि नबियों के कातलों की फहरिस्त में नबी ये इजाफा करते हैं अपने नाम के साथ, अपने आप को नबियों के कातलों की सफ़ में खड़ा करते। अब ईसा अलैहिस्सलाम इनके हाथों से कत्ल नहीं हुए, ये बहुत बड़े कलिमात हैं जो उनके मुंह से निकलते हैं बेहूदगी के, लेकिन चूंकि जैसा कि हदीस मुबारका में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि अल कातिल वल मक्तूल किलाहुमा फिन्नार, उस हदीस मुबारका में यहाँ पे कातिल को नारी कहा गया तो मकतूल को भी नारी कहा गया, और मकतूल के नारी होने का जो सबब बताया गया, साहबा ने पूछा अमल कातिल फमा बाल मकतूल या रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल कातिल जहन्नम में जाए, ये बात तो हमारी समझ में आती है, मकतूल की जहन्नम में जाने की वजह क्या है? तो आपने फरमाया इन्नहु काना हरीसन अला कत्ल अखी, वो अपने भाई के कत्ल पे हरीस था, उस हिर्स की वजह से उसको कातिलों ही में शुमार किया जाए। कादियानियत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल में कामयाब नहीं हुई, ऐसे ही जैसे यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब देने में कामयाब नहीं हुई, लेकिन चूंकि यहूदी भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल में हरीस थे, उनका नाम भी कातलों की लिस्ट में आया, और कादियानियत भी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अपने जोम में अपने गुमान में कत्ल करने के लिए अपने आप को समझता था कि मैं उनका कातिल बनकर आया हूँ, इस बुनियाद पर इसको भी कातली ने ईसा की जो फहरिस्त है उन्हीं में रखा जाएगा, जो हिरस रखते थे ईसा के कत्ल करने वाले यहूद, ये उन्हीं की सफ में इनका शुमार होगा। तो बाहर कर अब इनकी कादियानियों की ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी का आगाज कब हुआ, किस वक्त उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में सीना ठोंक कर मैदान में आए, खम ठोंक कर मैदान में आए? अगर हम इससे पहले जैसे मैंने शुरू में अर्ज किया कि किसी भी नजरिए से उलझने से पहले उसकी तारीख को देख लिया जाए, तो तारीख वो बता देती है कि इस नज़रिए की उम्र कितनी है, इस नज़रिए का पस मंज़र क्या है, पेशे मंज़र क्या है, तह मंज़र क्या है, हर चीज़ वो तारीख उसको जो है वाज़ेह कर देती है, तारीख की बेरहम सर्चलाइट बड़ों बड़ों के चेहरे की असल नक्शो नगार को वाज़ेह करने में बड़ी मुफीद होती है और उनके असल रुख को वाज़ेह कर देती है। बर्रे सगीर पाको हिंद में ईसाइत के आने से पहले, पहले अंग्रेज़ों के आने से पहले मुसलमानों का ईसाइत के साथ वास्ता नहीं पड़ा था, मुसलमानों ने ईसाइत को सिर्फ किताबों में पढ़ा था कि बहसियत मजहब दुनिया में कोई ईसाइत भी है, ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं, उनके गुमान में ईसा अलैहिस्सलाम उनकी खातर फांसी पे चढ़ गए, उनको कफारे पे के तौर पे जो है उन्होंने जो आदम का फितरी गुना फितरत में जो उनके दिमाग में एक फितरी एक गुना हुआ, जो उनका अपना एक नज़रिया है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में जो अल्लाह के मना करदा दरख्त से खाया था, तो उस गुनाह के कफारे के लिए ईसा अलैहिस्सलाम फांसी पे चढ़ा दिए गए और उन्होंने अपनी जान देकर वो कफारा अदा किया। तो ये उनके ऐसे नज़रियात थे जो किताबों में तो मौजूद थे, लेकिन अमली तौर पर ईसाइत से वास्ता मुसलमानों का तब पड़ा जब 1601 में वास्को डी गामा की शक्ल में अंग्रेज़ ईसाई हिंदुस्तान में आए, उस वक़्त एक फातह कौम की हैसियत से आए थे, तो
तो मुसलमानों ने ईसाइयों को भी देखा, ईसा इस्लाम के नाम निहाद इन पैरोकारों को देखा और फातेह कौम की हैसियत से देखा, और इनकी वो जो अखलाक और आमाल थे उसका करीब से मुशाहदा करने का हिंदुस्तान के मुसलमानों को मौका मिला। लेकिन इसके साथ साथ एक और काम भी हुआ, सिर्फ मुशाहदा हिंदुस्तान के लोग ही ईसाइयों का नहीं कर रहे थे, बल्कि ईसाई भी मुसलमानों का मुशाहदा कर रहे थे कि मुसलमानों के ऊपर अपना इख्तदार, अपनी हुकूमत, अपना तसल्लुत कैसे कायम रखा जा सकता है। इस बुनियाद पर ईसाइयों के जो नजरियात थे, उनके जो ख्यालात थे, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों को इर्तेदाद की तरफ ले जाने की अपनी कोशिश की कि जिस मुल्क पे हमने कब्जा किया है, जिस हिंदुस्तान सोने की चिड़िया को उन्होंने काबू किया हुआ था कि जहाँ के जखायर जिसका हज़रत मौलाना हुसैन अहमद बदनी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब बरतानवी साम्राज्य ने हमें कैसे लूटा, अगर उस किताब का मुताला किया जाए तो ऐसे ऐसे चश्म कुशा हकायक सामने आते हैं कि इंसान की अकल दंग रह जाती है कि ये अंग्रेजी कजाक, ये समुद्री डाकू जो थे, इन्होंने हिंदुस्तान में कदम लूटमार के लिए रखा था। उस वक़्त हिंदुस्तान की मईशत, हिंदुस्तान की माली तरक्की नुक्ता अरूज पर थी और इसमें शरह खानगी, पढ़े लिखे लोगों की शरह सबसे ज्यादा थी। लेकिन हिंदू अंग्रेज के आने के साथ ही फजा तब्दील हो गई और यहाँ पे इलम की जगह बजाय जहालत का राज होने लगा। तो उन्होंने इस तहजीब को कंट्रोल करने के लिए मुसलमानों के साथ अपने साथ ईसाइयों की खेप लेकर वो आए, पादरियों को लेकर आए, जिन्होंने हिंदुस्तान को ईसाई बनाने का मिशन जो था उन्होंने शुरू किया। हत्ता कि हिंदुस्तान के अंदर 1854 के करीब जब उनका पहले मुनाजरा यानी हुआ, कालबन अप्रैल जनवरी के करीब इनका मुनाजरा हुआ था 1854 में मौलाना आल हसन मोहानी रहमतुल्लाह अलैह के साथ, वो मुनाजरा कुबरा हिंद के नाम पे मारूफ हुआ। और उसके कुछ अरसा जो इससे पहले हजरत मौलाना रहमतुल्लाह 10 अप्रैल 1854 को मौलाना हसन मोहानी का मुनाजरा, उससे 3 माह कबल मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी से इनका मुनाजरा हो चुका था पादरी फ्रांस के साथ, इस तरह फिर पादरी फंडरा आया और इनके चलते रहे। और मुसलमान उलामा जिनमें मौलाना कासिम नंदोतवी रहमतुल्लाह अलैह थे, मौलाना आले हसन मोहानी थे, मौलाना अनायत करीम चिड़ियाकोटी रहमतुल्लाह अलैह थे, और ये चोटी के उलामाए कराम थे जिन्होंने हिंदुस्तान के अंदर ईसाई मिशन को, हिंदुस्तान के अंदर ईसाइयों के तबलीगी मिशन को भरपूर तरीके से नाकाम किया और उसके मद्दे मुकाबल उठे और उसका भरपूर मुकाबला किया ये इल्मी कुव्वत के साथ। लेकिन जब अंग्रेज समझा कि ये मामला हिंदुस्तान के मुसलमानों को कुव्वत दलील के साथ कंट्रोल नहीं किया जा सकता, और ये उसी दौर की बात है जब 1857 में फिर जंगे आज़ादी हुई, उस जंगे आज़ादी में हजरत मौलाना रहमतुल्ला केरानवी जिन्होंने इजालत शकूक और इस तरह की और कुतब लिखी थी और लिखकर हिंदुस्तान के अंदर ईसाई पादरियों का मुकाबला किया था, वो इस जंग में शरीक हो गए। जब इस जंग में शरीक हुए तो अंग्रेज को बहाना मिल गया कि अब इस शख्सियत को हम किस तरह अपने रास्ते से हटाएं। तो अब हजरत हिजरत करके फौरन मक्का मुकरमा चले गए, वहां पे मदरसा सौलतिया की हजरत ने बुनियाद रखी। जब मदरसा सौलतिया की बुनियाद मक्का मुकरमा में रखी, उसके बाद सुल्तान अब्दुल हमीद के दौर में यही पादरी फंडर जो हिंदुस्तान में मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी से शिकस्त खाकर वहां पर गया था, तो इसने जाकर इस्तंबुल में तुर्की में जाकर ईसाइत के नाम पे चैलेंज बाजी शुरू कर दी। तो सुल्तान अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह अलैह ने मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी को मक्का मुकरमा से तुर्की में बुलवाया कि आप आइए, जरा जिस तरह आपने हिंदुस्तान से इस पादरी को जलील और रुस्वा किया मुनाजरे के मैदान में, जरा यहाँ भी वो कारनामा दिखाइए। तो हजरत वहां पर जब पहुंचे तो पादरी फंडर वहां से भी भाग गए। तो बहर कैफ ईसाइत के मद्दे मुकाबल ये वो तारीख के हीरोज थे, मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी, मौलाना आले हसन मोहानी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना कासिम ननोतवी, मौलाना अनायत करीम चिड़ियाकोटी, और इस तरह और भी एक लंबी फहरिस्त है उलमाए इकराम की जिन्होंने ईसाइत का इल्मी दुनिया में भरपूर मुकाबला किया। अब हिंदुस्तान में ईसाई 1601 में आए और इन्होंने अपना तसल्लुत जमा लिया। जमाने के साथ इन्होंने समझा कि शायद लोगों के नजरियात, इनके दिलो दिमाग हम हर चीज़ पर कब्जा कर लेंगे। लेकिन जहाँ हिंदुस्तान का एक मखसूस मजहबी पस मंज़र जहाँ पे ईसाइयों की उसने दाल नहीं गलने दी और जहाँ के मुसलमान अपने उलमा से जुड़े रहे, अब अंग्रेज को बेयक वक्त 2-3 महाजों का सामना करना पड़ा, जिनमें एक अस्करी सियासी महाज था जिसको जिहाद के नाम पे
कभी हज़रत शाह इस्माइल शहीद सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह की शक्ल में, और इल्मी महाज ये मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी मौलाना कासिम नौतवी इन हज़रात की शक्ल में, तब ईसाइत ने इस चुमक्खी जंग में लड़ने के लिए एक नई चाल चली। वो नई चाल के अंदर कुछ नए मोहरों को मुतारफ करवाया गया, अपने नए शाहसवार मैदान में लाए गए। वो नए मोहरे क्या थे, नए लोग कौन थे? अब वो नए मोहरे इस तरह थे कि उसने आज़ादी इजहार राय का एक सुर फूंक दिया पूरे हिंदुस्तान में, और फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे के बोलने की आज़ादी, जिसको जो जी चाहे बोले, जो जी चाहे करे, जो जी चाहे इजहार ख्याल करे, उसको कोई पूछने वाला नहीं। जब ये बात हुई, आज़ादी इजहार राय का हिंदुस्तान में जो गेट बंद था और जहाँ पे बंदिश थी, जुबानो बयान पे कदगन थी, पहरा था और हर बंदा रेगुलर था, इनको यकदम सेकुलर बना दिया गया और दौड़े लगवा दी गई कि तुम जो मर्जी बोलो। जिसका नतीजा ये निकला कि कहीं पे जो फजल रसूल बदायूनी थे वो शाह इस्माइल शहीद और सैयद अहमद शहीद के खिलाफ फतवे देने लगे, और इसी तरह और मुख्तलफ छोटे छोटे मसाइल पर बहस मुबहसे शुरू हुए, और अब्दुल खालिक अब्दुल हक बनारसी ने बाकायदा जो है वो तरक तकलीद का हिंदुस्तान में 1242 हिजरी में उसने जो है वो संग बुनियाद रख दिया। इसी तर्ज पे ये क्या नाम था इसका, मौलवी गुलाम अली चकड़ा मौलवी अब्दुल्ला चकड़ालवी, जिसका नाम गुलाम नबी था, पहले चकड़ाला मियाँ वाली का रहने वाला था, इसने इनकार हदीस की बुनियाद रखी और अब्दुल्ला चकड़ालवी के नाम से मारूफ हुआ। असलम जिराजपुरी और ये फलां, और ये इस तरह चलते चलते गुलाम अहमद परवेज, फिर ये एक पूरा यानी स्कूल ऑफ थाट, यानी इनका जो स्कूल कायम हो गया, ऐसी सोच कायम हो गई कि दीन के अंदर आज़ादी इजहार राय कैसे चलेगी। पर उसके बाद आगे फिर चलते रहे ये हमीदुद्दीन फराही, अमीन हसन इस्लाही, इसके बाद जवेद अहमद गामदी, उसी सिलसिले उसी मकतब के ये होनहार या यूं कह लें शागिर्द हैं जिन्होंने हिंदुस्तान में आज़ादी इजहार राय की आड़ में इस्लाम के मुसलमा मसाइल को निशाना बनाया। और एक दूसरा तबका था जिसको खालिस जो थी वो जिन्होंने मुसलमानों में फिरका वारियत का बीज बोया। अब चलते चलते लेकिन जिहाद का जो मसला था ये ऐसा इत्तेफाकी मसला था हिंदुस्तान के अंदर कि जिसमें मुसलमान कभी भी दूसरी राय का शिकार नहीं हुए। एक अकीदा खत्म नबूवत और एक जिहाद, ये उम्मत का इत्तेफाकी अकीदा है, इसमें कोई दूसरी राय कभी भी नहीं रही। और बाद हदीस का मफहूम वही है अल जिहादु माज़िन इला यौमिल क़ियामा, कि जिहाद क़यामत की सुबह तक जारी रहेगा। अब अंग्रेज मुसलमानों के हाथ से तलवार कैसे ले, उनको जिहाद से कैसे रोके, इसके लिए जो मुख्तलिफ चालें चली गईं उनमें एक सबसे बड़ी चाल और जिसने वाकई अंग्रेज को कुछ ना कुछ फायदा पहुंचाया, और वो जिहाद से बहुत सारे नालायक लोग जिनमें पहले ईमान की कमी थी वो उस साजिश का शिकार हुए, उसने एक पत्ता फेंका। और वो पत्ता क्या था, इसके बारे में शोरश काश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब तहरीक खत्म नबूवत में उसके मुकदमे में तफसील से ये बात लिखी कि अंग्रेज़ों ने जब बर्रे सगीर पाको हिंद में अपनी डूबती हुई सल्तनत को देखा मुसलमानों के जज्बा जिहाद की वजह से, तो उन्होंने एक नया एक फैसला किया। उस फैसले के लिए इनके बरतानिया की पार्लियामेंट में 1870 में बेंजामिन डिज़राइली जो था वो वज़ीर आज़म बना। उसने चंद लोगों को हिंदुस्तान के दौरे पर भेजा, चंद मुस्तशरकीन कि आप जाएँ जाकर पूरे हिंदुस्तान का विजिट करें और देखें कि हमारे मसाइल क्या हैं और हमारी हुकूमत के जो मद्दे मुकाबल मुसलमान हैं वहाँ के हिंदू हैं, इन लोगों को कैसे जहनी तौर पे जरगमाल बनाकर इनको जो है वो हिंदुस्तान की अंग्रेज़ की इताअत के लिए तैयार किया जा सकता है। अब अंग्रेज़ को उलिल अमर बनाना और उनकी इताअत के लिए उनको तैयार करना, ये असल मनसूबा था अंग्रेज़ का, उसके लिए किस शख्स का इंतखाब किया जाए। तो तीन आदमी विलियम म्यूर, WW हंटर, जनरल एके कुंजी, ये तीन आदमियों ने हिंदुस्तान का दौरा किया और बरतानवी पार्लियामेंट में जो इनका पार्लियामेंट है वहां जाकर उन्होंने ये बात पेश की। इन्होंने कहा कि मुसलमानों की इस वक्त की जो कंडीशन है, बल्कि मुसलमानों का जो किताबी जखीरा है उसके मुताबिक इनको जिहाद से सिर्फ एक चीज रोक सकती है, और वो चीज सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम का वजूद है। चूंकि हमारी कुतुब में ये बात सराहत के साथ मौजूद है कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाएंगे तो याज़ल हर्ब औज़ा रहा, जंग अपने हथियारों को रख देगी, जंगें खत्म हो जाएंगी। उन जंगों के इख्तिताम का सबब और वजह और है, ये वजह नहीं है जो इस वक्त कादियानी दुनिया को पेश करते हैं, ये वजह नहीं है। दुश्मनी कादियानियों की जो ईसा अलैहिस्सलाम से है उसका मेन सबब ये मसला बना। अब ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम की
जो मुहिम्मात हैं उन मुहिम्मात के साथ कादियानियत की ही दुश्मनी है, और वो मुहिम्मात इस्लाम की सरबुलंदी का जरिया है। उन मुहिम्मात के पूरा होने से दुनिया से कुफर का खात्मा है और इस्लाम का जो है वो बोलबाला होने वाला है। और ये चीज़ ना अंग्रेज को पसंद है, ना आज के यहूद और नसारा को पसंद है, और उन्हीं की जो पसंद है वही कादियानियत की पसंद है। इन्होंने कादियानियों के तो यहूद और नसारा के साथ ताल्लुकात ऐसे हैं कि तो मन शुदम में जा शुदी तो कस न गोए, तो तन शुदम में जा शुदी कस न गोए बाद अजी मन दिगरम तो दिगरी, कि ये एक दूसरे के जिस्मो जान के ऐसे कालब बने हुए हैं कि कोई इनमें फर्क करके नहीं कह सकता कि मन दिगरम तो दिगरी के ये और चीज है वो और चीज है। जो सोच जो राय जो फिक्र आज के यहूद और नसारा की है वही सोच राय और फिक्र कादियानियत की है। दोनों की एक ही फिक्र और एक ही डगर पे खड़े, इसकी वजह क्या है? अब मैं बात अर्ज कर रहा था, अब इस काम के लिए उन्होंने जो अपने पार्लियामेंट में रिपोर्ट पेश की उन्होंने यही कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम का आना जरूरी है। ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे मुसलमानों के हाथ से जो तलवार वही ले सकते हैं, क्योंकि मुसलमानों के अकीदे में ईसा अलैहिस्सलाम के आने से जिहाद की जरूरत खत्म हो जाएगी। ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में जिहाद के खत्म होने का सबब जरूरत जिहाद का खत्म होना है। ये नहीं है कि मुसलमानों में लड़ने की ताकत नहीं रहेगी, मुसलमानों में जिहाद करने का जज्बा नहीं रहेगा तो ईसा अलैहिस्सलाम आकर जिहाद को मनसूख कर देंगे। ये बिल्कुल वो गलत थ्योरी है, गलत सोच है जो कादियानियत दुनिया को ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पेश कर रही है। ईसा अलैहिस्सलाम की ये तस्वीर नहीं है, ना उनकी ये मुहिम है कि मुसलमानों की कमजोरी, मुसलमानों की नाअहली या उनके जो है वो आलात ज़र्ब व हरब की कमी के बायस वो जिहाद को मनसूख कर दें, बल्कि असल मसला ये होगा कि ईसा अलैहिस्सलाम के आने से जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वइन मिन अहलिल किताबी इल्ला लयुमिनन बिही क़ब्ल मौती, अहले किताब में से कोई भी ऐसा नहीं होगा जो ईसा अलैहिस्सलाम की वफात से पहले पहले ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान न ले। और ईसा अलैहिस्सलाम जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे उम्मती बनकर तशरीफ ला रहे हैं तो उन पर ईमान लाना दर हकीकत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना है, क्योंकि सब जो असल आसमानी मिल्लतें हैं वो तीन है, यहूदी ईसाई और अहले इस्लाम। तो यहूदियों ईसाइयों और अहले इस्लाम में जो मेन नुक्ता इख्तलाफ है वो ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात है। यहूदियों के यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम ये अल्लाह के सच्चे नबी नहीं थे, उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को अपने गुमान में कत्ल कर दिया है, सलीब पर लटका दिया है। ईसाइयों का अकीदा यह है कि ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के सच्चे नबी है, कत्ल भी हुए हैं लेकिन वो फिर जिंदा करके आसमानों पर उठाए गए हैं और वो हमारे गुनाहों का कफारा बने हैं और वो अल्लाह ताला के बेटे हैं। वो तीन मिलकर एक बनता है, एक मिलकर तीन, इनका अकानी में सलासा का जो नजरिया है मारूफ नजरिया है। तो ये ईसाइयों का अकीदा है, मुसलमान यहूदियों और ईसाइयों के इन सब अकवाल से बरी है। हम ना तो ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते हैं, ना उनको अकानी में सलासा की कोई हमारे यहाँ कोई तरतीब है। हमारे यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं और वो बिल्कुल खुदा के बेटे नहीं हैं। ये कलमा कुफर है, शिर्क है। अल्लाह इन सब बातों से, बाप बेटों के रिश्तों से अल्लाह ताला की ज़ात पाक, उनको फांसी नहीं दी गई। वमा कतलुहु वमा सलबु, ना वो फांसी दिए गए ना सलीब दिए गए। वमा कतलुहु यकीनन, अल्लाह ताला यकीनी बाजे को तो कत्ल हुए नहीं है, बल रफाउल्लाह अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया। ये है मुसलमानों का अकीदा। लिहाजा जब तीनों मिल्लतों का इख्तलाफ ईसा अलैहिस्सलाम की जात के बारे में है तो ये इख्तलाफ खत्म ही वही उसी शख्स से होगा जिसकी वजह से इख्तलाफ है, और वो ईसा अलैहिस्सलाम की जात है। वही दोबारा आएंगे और ये इख्तलाफ इस इख्तलाफ को खत्म करेंगे। अब ईसा अलैहिस्सलाम का आना उम्मतों के इख्तलाफ को खत्म कर देगा, इख्तलाफ को खत्म कर देगा, दज्जाल को कत्ल कर देगा। ये ईसा अलैहिस्सलाम की मुहिम्मात है कि दज्जाल को कत्ल करना, तीनों मिल्लतों के इख्तलाफ को खत्म करके सबको मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परचम के नीचे जमा करना, और दुनिया में खंजीरों की जो खंजीर खोरी जो हराम खोरी चल रही है इसका खात्मा करना, और सलीब की पूजा जो सलीब की जा रही दुनिया में कि इस पर ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी दिया गया इसलिए ये इसको एक तकद्दस ईसाइयों ने दे दिया है। तो जब वो पता चलेगा ईसा अलैहिस्सलाम को तो सलीब दी नहीं गई तो सलीब की जो इताअत है सलीब टूट जाएगी, इसकी इताअत खत्म हो जाएगी, इसका तकद्दस दिमाग से उठ जाएगा। नंबर उसके बाद वो इतहत्ता यफीजुल माल ला यकबल वहाद, वो माल इतना फैलाएंगे इतना माल लोगों में तकसीम करेंगे कोई कोई कबूल करने वाला नहीं मिलेगा, तो दुनिया को अदल व इंसाफ से वो भर देंगे। ये है ईसा अलैहिस्सलाम की मुहिम्मात जो आकर वो सरंजाम देंगे। लेकिन कादियानियों ने इन इन मुहिम्मात के बिल्कुल उल्ट चलने वाले,
क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम माल बांटने वाले हैं, मिर्ज़ा कादरी इकट्ठा करने वाला था, कभी मिनारतुल मसीह के नाम पे, कभी। अब देखें ये कैसा छूट धोखेबाज आदमी है, लोगों के नजरियात का कैसे गलत फायदा उठाता है। आज पूरी दुनिया में कादियानी लोगों को ये कहते हैं, मुसलमानों ने खत्म नबूत के नाम पे चंदा करते हैं, इनका काम ही चंदा करना है। और खुद हैरत की बात यह है कि इनका एक मुफ्ती है, मुफ्ती तो नहीं बल्कि मुफ्ती इसको कहे, मुबशर कहलू के नाम पे इनका आदमी है, बड़ा इल्मी आदमी, उसको ये समझते हैं। वो कहता है हर कादियानी से कब्र में सिर्फ दो सवाल होते हैं, एक सवाल ये होता है कि क्या तुमने तबलीग की थी, और दूसरा सवाल ये होता है कि क्या तुमने चंदा दिया था। तो ये इनके कब्रों के सवाल भी हमसे तब्दील हो चुके हैं, इनके चंदे का सवाल था कब्रों में। फिर मिर्जा गुलाम अहमद कादरी ने कैसे चंदा इकट्ठा किया, अपनी औलाद की प्रॉपर्टियां बनाने के लिए, कभी कुछ, तरह तरह के यानी के ड्रामेबाजियां करके लोगों को नफसियाती ब्लैकमेल ऐसा किया। कभी कहा जो टाउन की जो मर्ज फैल रही है, मुझे इल्हाम हुआ है कि जो मेरे घर में आ जाएगा वो टाउन से बच जाएगा, और घर में आने के लिए मेरे घर तो छोटा है, लिहाजा इसकी तोसी के लिए साथ वाले मकान खरीदने पड़ेंगे, लिहाजा आप सारे तरह चंदा दो, कम साथ वाले मकान खरीद कर घर को खोल और पूरी उम्मत को लेकर ऐसे घर में बैठ जाए जैसे मुर्गी अंडों पर बैठ जाती है, और ये पूरी की पूरी जो है वो तो उनकी मर्ज से बच जाए। फिर अपने वो जिसको तालाब जोहड़ कहते हैं, कादियान के पड़ोस में इनकी ज़मीनें थी, जोहड़ गंदा तालाब, उसकी ज़मीन को बेच रहा था। तो इल्हाम हो गया कि बिश्ती मकबरा ये है, यहाँ पर जो मुर्दा दफन होगा वो जन्नत में जाएगा। और आज तक बेशती मकबरे की फ्रेंचाइजें पूरी दुनिया में खुल रही, और कादियानी कब्रों की कमाई खा रहे, ज़मीनें बेच बेच कर बेशती मकबरे के नाम पे। तो चूंकि इनका मिशन ही चंदा कलेक्ट करना था, इकट्ठा करना था, तो ईसा अलैहिस्सलाम वाली सिफात इनमें कैसे आती, उन्होंने तो माल को तकसीम करना है। तो ये थी वो दुश्मनी के असबाब इनके। लेकिन मैं बात कर रहा था अंग्रेजों, तो उस बेंजामिन डिज़राइली ने इनकी पार्लियामेंट ने 1874 में ये फैसला किया के हिंदुस्तान में एक डुप्लीकेट मसीह तैयार किया जाए, जो मसीले मसीह हो, वो मसीले मसीह होने का दावा करे, और करके बाकायदा वहाँ के लोगों को इस बात पर तैयार करे जहनी तौर पे कि मैं ही ईसा हूँ, मैं ही मसीह हूँ, लिहाजा मेरी इताअत की जाए। और वो लोगों को जिहाद के लिए रोके कि तुम जिहाद ना करो, जिहाद ख़त्म हो चुका है। यही वजह है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने सारी जिंदगी हर बात में इसने दो राय इख्तियार की, हर बात में दो तीन रुख रखे, बल्कि यूं कह लीजिए कि इसकी दुकान में हर तरह का सामान पड़ा होता था, मुस्बत भी मनफी भी, हर तरह का अच्छा भी बुरा भी, हर तरह की चीजें इसकी पटारी में मौजूद होती थी। जिस तरह का बंदा आता था वैसे ही उसके सामने बच्चा जुगना निकाल कर खड़ा कर देता था। वो कोई जो चीज भी डिमांड करता था, कोई हयात ईसा का कायल आ गया तो उसको वैसा अपना कौल दे दिया, ये तो मेरा भी कौल है पहले का। अगर किसी सवाल दो मसाइल दो बातों में मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का पैदाइश यानी अपने रोजे अव्वल से लेकर रोजे आखिर तक इसने रजू नहीं किया, उसमें कभी दो राय नहीं रखी, एक इनकार जिहाद और दूसरा मनारतुल मसीह का चंदा। तो इसमें मिर्ज़ा साहब ने कभी भी दो राय नहीं रखी, चंदा हमेशा मांगा है और जिहाद का हमेशा इनकार किया है। तो ये इसकी यानी असलियत थी। तो जब अंग्रेज ने यह फैसला कर लिया कि हिंदुस्तान में हमें एक मसीह की जरूरत है जो मुसलमानों के लिए कंट्रोलर का काम दे, इनके लिए रेगुलेटर का काम करे, मुसलमानों के जज्बात को ठंडा करे, इन्हें कमजोर करे, तो उसके लिए फौरी तौर पर बंदा ढूंढा गया। जिन लोगों को सर्च किया गया शोरश कश्मीरी की तहकीक के मुताबिक, जो उन्होंने अपनी किताब तहरीक खत्मे नबूवत के मुकदमे में जो उन्होंने बात लिखी है कि बरतानवी इंटेलिजेंस के जो अफसरान थे जो कि मुस्तशरक भी थे, ये विलियम म्यूर था, W.W. हंटर था, एक कुंजी था, इन्होंने सियालकोट में आकर चार बंदों से इंटरव्यू लिए कि हम तुम्हें मसीले मसीह डुप्लीकेट मसीह बनाते हैं, तुम हमारे इस मकसद को पूरा करो और कि हमारी सल्तनत को मुस्तहकम करो, हमारे निज़ाम हुकूमत को मजबूत करो, और मुसलमान जो बगावत पर आमादा है इन्हें बगावत से रोको। इसके लिए जिस शख्सियात को जिनको चुना गया, उनमें सर सैयद अहमद खान था और चिराग अली जम्वी था, नूरुद्दीन भेरवी था, लेकिन ये तीनों तरह देकर निकल गए कि हम दावे नबूवत नहीं करेंगे। और इन तीनों ने जिस शख्स पर एतमाद का इजहार किया वो शख्स था मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी। अब मिर्ज़ा को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सीट पर बिठाना था, ये मकसद था अंग्रेज का। अब ये सीट खाली तो हो पहले, ईसा अलैहिस्सलाम तो जिंदा मौजूद हैं आसमानों पर, तो जरूरी था कि पहले ईसा अलैहिस्सलाम को किरदार कुशी की जाए, उनको कत्ल कर साब मुर्दा साबित दिखाया जाए, और फिर उनकी सीट पर कब्जा करके मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को उस पर बिठाया जाए। इस चाल के तहत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी पूरी फिल्म बनाई, और ये जनरल नॉर्डविच जो था, एक स्याह था, मिस्टर नॉर्डविच, ये रूसी स्याह था, इसने हिंदुस्तान के सैर की, और उसके बाद इसने बाकायदा एक किताब लिखी हिंदू इसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में।
और ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी के मख्फी गोशे, नाम था हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी के मख्फी गोशे से मिलता जुलता कोई नाम था, और ये किताब अंग्रेजी में थी, जिसको गालमन लाला लाजपत राय, हिंदुस्तान का एक हिंदू था जिसने इसका उर्दू में तर्जमा किया, उससे डाटा उठाकर, क्योंकि ये फ्री मैसन निज़ाम था पूरे का पूरा, तो इन्होंने घुमा कर वो तर्जमा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने अपनी किताब मसीह हिंदुस्तान में वहां से सारे हवाला जात उठाकर साबित किए, इधर ले आया अपनी किताब का पेट भर दिया। अब इसमें इसने एक पूरी कहानी बनाई, ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी शायद गिलगत में दी होगी, ये होगी गिलगत से वो चले, फिर उसके बाद वो पिटन दुबेर से होते हुए रावलपिंडी आए होंगे, फिर यहाँ से लाहौर गए होंगे, फिर नेपाल गए होंगे, फिर वहां से मरी से होते हुए कश्मीर पहुंचे होंगे, और वहां पर इन फौत 75 साल रहकर फौत हो गए होंगे, ये होंगे होंगे कि गर्दान करके इसने कती मसले को साबित करना था, क्योंकि कादियानियों की तहकीक ऐसी होती है। आज मैं एक इनकी किताब में पढ़ रहा था, इसमें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कहता है यही तहकीक करीब क्यास है, जुमला पे गौर करें और अकल को दाद दें कादियानियों की, कहता है यही तहकीक करीब क्यास है। वो तहकीक ही क्या हो जो क्यास के साथ हो, क्यास और तहकीक में जमीन आसमान का फर्क है। तहकीक मुहक्किक शुदा बात को कहते हैं, क्यास एक तखमीना होता है, अंदाजा होता है, और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की अकल का अंदाजा करें, कहता है यही तहकीक करीने क्यास है, करीबे क्यास है, यानी ऐसी तहकीक है जो क्यास के करीब है, तो फिर तहकीक क्या खाक हुई अगर वो फिर भी क्यास के करीब चक्कर लगाती फिर रही है। तो ये कादियानियत का एक अजीब सा रुख है। अब इन्होंने मिर्जा गुलाम कादियानी ने ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी के लिए जो है पहले उनकी सीट लेने के लिए पारतोले और कहा कि मैं मसीह मसीह हूँ, फिर अचानक इसने मसीह का दावा कर दिया, और इस पर बकायदा इसका जो गुरु घंटाल था, इसका जो असल इसको कंट्रोल करने वाला था, बजाहर तो इसका पहला खलीफा था और इसका मुतबे बनकर चलता था, लेकिन असल वो इसका रेगुलेटर था मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का, इसको चलाने वाला और इसको पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला, इसकी रहनुमाई करने वाला और इसको सारी उल्टी सीधी पट्टियां पढ़ाने वाला, इसको सादा लफ्जों में भी कह सकते हैं, इसको सारी पट्टियां पढ़ाने वाला था नूरुद्दीन बेरवी। ये हजाम था, नाई का पेशा था इसका, भेरा सरगोदे का ये हजाम था। अब इसने सारी पट्टियां पढ़ाई हुई थी इसको, इसने खत भी लिखा और ये मकातीब मकतूबात अहमदिया में ये खत छपा हुआ है। इसने बकायदा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से ये कहा कि आप मसीह मसीह का फिलहाल दावा ना करें, ये दावा इश्तियाल का बायस होगा, अभी अभी मसीह का दावा ना करें, फिलहाल मसीह मसीह का दावा रहने दें, वरना मुसलमान एहतजाज करेंगे, अभी ये बात हजम नहीं होगी। तो इसने कहा कि अखीम और ये फलां और आपका मशवरा बिल्कुल सर आंखों पर, लेकर अब जो है वो मैंने कर दिया है दावा, मैं से पीछे हटने वाला नहीं हूँ और मैं इसको इसी वक्त के लिए बेहतर समझता हूँ। ये कैसा नबी है, क्या ऐसी भी नबूतें होती हैं जो उम्मतियों के मशवरों से चलती हैं, कि उम्मती क्या मशवरा देता है, अब क्या मशवरा करना है, कब क्या करना है, तो ऐसी शुराई नबूतों का आसमानी नबूतों से कोई ताल्लुक नहीं होता। ये इनकी खुद साख्ता गड़ी हुई मुँह की बातें हैं जिनका अल्लाह के निज़ाम से, अल्लाह के जो नबवी नबूवत का निज़ाम है जिसमें अल्लाह नबियों को भेजते हैं, उसमें शुराई मशवरे नहीं होते कि मशवरों के साथ नबी जो है वो अपना सफ़र तय किया करें। ये कादियानियत के अंदर ये सैंपल, ये नमूना यहीं पे मिलेगा। अब अगली बात को समझिए, अब जब इसने पहले मसीह मसीह का और कुछ ही अरसे के बाद मसीह का दावा कर दिया, तो हिंदुस्तान के मुसलमानों में बेचैनी पैदा होना और इज़्तिराब पैदा होना एक फितरी अमल था। फिर इसके बाद ईसाइयों ने, चूँकि जो है वो मुसलमानों के खिलाफ वो एहतजाज करते थे, बातें करते थे और तरह तरह के, यानी कि वो उनके ऊपर इल्ज़ाम तराशे करते थे और मुसलमान उसके मुकाबले अपना दिफा करते थे, लेकिन इसने ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के हवाले से जब देखा कि ईसा अलैहिस्सलाम तो नबी हैं और नबी का किरदार कितना साफ सुथरा होता है, साजरा मकामी नबूत के लिए जैसे उजले किरदार की ज़रूरत है, वो तो अल्लाह के भेजे हुए नबियों में हो सकता है, और इंसान तो चाह कर भी उस मकाम तक नहीं पहुँच सकता, कि वह मकामी इसमत है, नबी मासूम होते, खता से पाक होते, और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का बचपन से लेकर इस दावे मसीहत तक का जो जमाना है, इसकी जो तारीख है या इसका तारीखी रिकॉर्ड है, वो सरासर इस बात के मुनाफी था कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी तो क्या शरीफ इंसानों की बस्ती से भी गुजर लेने दिया जाए या किसी की सफ में इसको बैठ लेने दिया जाए, इसका माजी सबका सब शर्मनाक था, और इसके लिए ये हमारी तरफ से इल्ज़ाम नहीं है। और कादियानियों का ये अलमिया होता है कि जब हमारे मुसलमान से बात करते हैं तो आगे फौरन कहते हैं नबूवत के बाद तो लोग इख्तलाफ करते रहते हैं, ऐसे इल्ज़ाम लगाते रहते हैं, तुमने लगा दी तो क्या, भाई हम तो इल्ज़ाम ही लगा रहे हैं,
ये तो तुम्हारी अपनी किताबों में लिखी हुई बातें हैं कि वो बचपन में अपने दादा की पेंशन लेकर भाग गया था, फिर शर्म की वजह से नहीं आया और छुपता फिरता रहा, और उसके साथ कोई आदमी था जो उसको भगा कर साथ ले गया था। तो ये एक लंबी तारीख है इसकी, बचपन से लेकर इसके किरदार की, फिर इसकी जवानी का किरदार अलग है, फिर जो दावे नबूवत के बाद के इसके जो अफाल है वो भी कोई ऐसे नहीं है कि जिसको बंदा शराफा की मजलिस में बिल्कुल बगैर अल्फाज को सेंसर किए सुना सके, वो ऐसे अल्फाज नहीं है, ऐसी उसकी यानी के पैगामात नहीं है। अब बात को समझिए, जब इसने देखा तो इसने कहा ईसा अलैहिस्सलाम को भी क्यों ना हो, तो उनके किरदार को भी इतना डिग्रेड कर दिया जाए कि मेरे और ईसा के किरदार में कोई ज्यादा दूरी नजर ना आए, करीब करीब नजर आए, क्योंकि मैं ईसा अलैहिस्सलाम की मसनद पर बैठने वाला हूं, मैंने उस जगह को लेना है, तो उन जैसा कुछ ना कुछ तो किरदार होना चाहिए। अब उन जैसा नेक होना तो उसके बस में नहीं, हत्ता के ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए तो इसका तो बाप मौजूद था, अब उसके साथ क्या करता। तो अब इसने यहां पर भी कहानी बनाई कि ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए हैं, और मेरे बारे में अगर देखा जाए तो मैं भी कह रहा बिन बाप क्यों, इसलिए कि वो मैं जो अहादीस में आता है कि वो बनू इसराइल में से होगा और मैं जो है वो बनू इसराइली में नहीं, बल्कि मैं तो मुगल बरलास हूँ, तो गया कि एक नई कौम से आ गए, यानी कि मैं बगैर बाप की हूँ। इस तरह की थ्योरियां गढ़ गढ़ कर इसने ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हम आहंगी करना चाहिए, और बहुत सारी चीजें जो ईसा अलैहिस्सलाम के तो वकाए हयात थे, उनकी जिंदगी के वाकयात थे, जो कि वो तो उनकी पूरी जिंदगी जिसको कह सकते हैं मौजाना रंग में चली है, जब उनकी जिंदगी मौजाना रंग में चली है तो उसके अंदर तो परामल दखल नहीं है। तो कादियानी के लिए, मिर्जा गुलाम कादियानी के लिए उस तरह की जिंदगी बनाना तो मुश्किल था, तो उसने हर चीज को तावील और मजाज के ऐसे मानी पहना दिए कि जिसके लिए इसके लिए चलना भी आसान हो जाए और उसकी जाना वो बहाना चल जाए कौम के अंदर। अब मिर्जा गुलाम कादियानी ने ईसा अलैहिस्सलाम से फिर दुश्मनी के लिए अपना जो है ना वो सारे हथियार निकाल लिए, तो मुसलमान ईसा अलैहिस्सलाम की सतह पे इसको क्यों नहीं रख रहे। इसने ईसा अलैहिस्सलाम को शराबी कहा, जानी कहा, और तरह तरह के उनके ऊपर इल्जाम तराशियां की, उनसे दुश्मनी का इजहार किया, क्योंकि जिससे सीट लेनी हो, आप मौजूदा दौर में भी देख लें इलेक्शन के दिनों में क्या होता है, अगर एक कैंडिडेट वजारत उज़्मा की सीट के लिए किसी इलाके में एम पी या एमएलए एक दूसरे की मसंद को छीनने के लिए वो अपना किरदार पेश करने से ज्यादा दूसरे की किरदार कुशी करती है, कि किरदार कुशी करके ये सीट उसको हराओ और खुद आ गया। तो मिर्जा गुलाम कादियानी ने भी यही तर्ज इख्तियार किया सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के साथ, कि उनकी किरदार कुशी की, और किरदार कुशी कैसे की, कभी उनको शराबी कहा, जानी कहा, फिर कहा कि मैं एक बीमारी की वजह से मुझे हकीमों ने कहा फ्यून खाया करो, लेकिन मैं इसलिए फ्यून नहीं खाता कि पहला मसीह लोग कहेंगे शराबी था और दूसरा फ्यूनी आ गया, यानी उनको शराबी कह दिया और खुद कह रहा मैं फ्यून नहीं खाता इस वजह से, यानी कि वो तो शराबी है लेकिन मैं फ्यून नहीं बनना चाहता। तो इस तर्ज पे उनको कहा कि वो नौजवान औरतों से नामहरम और से अपने सर पे जिस्म पे तेल लगवाते थे, इस तरह और भी ऐसे बेहुदा इल्जाम लगाए उनकी दादियों, और ना कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम की तीन दादियां और नानियां जनाकार और कस्बी औरतें थी, मुआज़ल्ला बदकिरदार औरतें थी। अब आप अंदाजा करें ईसा अलैहिस्सलाम की दादियां कहाँ से आ गई, वो तो अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किए, और जो शख्स बगैर बाप के पैदा हो, दादी का ताल्लुक तो बाप की माँ को दादी कहा जाता है, तो उनका तो बाप था ही गुण, तो दादी कहाँ से आ गई। लेकिन यहाँ पे एक अजीब कादियानियत एक अजीब तर्ज पे चली, क्योंकि उन्होंने कसम खाई है, वो कह रहा खुलेगा, वो गालिब का शेर है ना, खुलेगा किस तरह मकतूब मजमूम मेरे मकतूब का यारब, कसम खाई है उस काफर ने कागज के जलाने की, कि जब भी उसके पास मेरा खत जाता वो आग लगा देता, उसने कसम खाई यार कागज को आग लगाने की, तो मैंने क्या लिखा, ये बात कैसे खुलेगी। ये वो किताब ने वो जो मसीह जन्नत नजीर में काजी नजीर की किताब, ये दोनों जल्द अभी ये देखिए, ये किताब है काजी नजीर की, कहता है जो मसीह जन्नत नजीर में ना, ये कश्मीर हजरत मसीह कश्मीर जन्नत नजीर में, ये दो जल्दों में किताब लिखी ईसा अलैहिस्सलाम को कश्मीर में साबित करने के लिए। तो इसके अंदर आप देखिए हमारे पूरी उम्मत मुस्लिमा का किताबुल्लाह की रोशनी में ये अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम जो थे वो बगैर बाप के पैदा हुए। इन्होंने उनकी इस अजमत को भी तस्लीम नहीं किया। ये किताब है, इसने इसमें लिखता है इख्तामी के अंदर जो 27वां बाब है, ये बैरिस्टर था ख्वाजा नज़ीर अहमद, तो अपनी किताब में लिखता है ये जिल्द 2 सफ़ा नंबर 705 में, कह रहा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अहद अगस्टस सीरस के अहद हुकूमत में नासरा में पैदा हुए, जो गलील के इलाके में है। उनके वालिदैन हजरत यूसुफ और हजरत मरियम थे।
हजरत ईसा के अलावा उनके छह बहन भाई थे, यानी ईसा अलैहिस्सलाम के छह बहन भाई थे, उनके वालिद यूसुफ और माँ मरियम थी। यानी जो कुरान ने कहा कि वो बिन बाप के पैदा हुए और उनका बिन बाप के पैदा होना ये एक मौजज़ा है, उन्होंने बिन हजरत मरियम के बतन से नफ़खा जिब्राइली से पैदा हुए, उसका इनकार करके कहता उनके बाप का नाम यूसुफ था। तो ये इस तरह के शगुफे इन कादियों ने छोड़े, ईसा अलैहिस्सलाम को कम दर्जे पर लाकर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के बराबर खड़ा करने के लिए कि ये एक ही जैसे हैं, दोनों को ये ऐसा। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी इस दुश्मनी में इस हद तक आगे बढ़ा, हद तक कहता है कि अपने शेर में कि हस्वे मनम के हस्वे बशारात आमदम मूसा कुजास ताबे नहद पाबे मिंबरम, कि मेरी जो आमदम दुनिया में हुई है, मैं आया हूँ। ये किताब का नाम है दाफिउल बला उज़ालाहम, ये तीसरी जिल्द है, सफा नंबर 180 है इसका। इस तीसरी जिल्द में रूहानी खजान के अंदर ये उज़ालाहम के नाम पर यह किताब मौजूद है। अब इस इजाला अहम में अब ये देखिए, ये एक शेर है जिसके अंदर ई के मनन के हस्बे बशारा तामदम ईसा कुजा अस्ताबे नहद पाबे मिम्बरम, के मेरी जो आमद हुई है ये बशारात के साथ हुई है, ईसा में कहाँ ये मजाल है कि मेरे जो तख्त है उसका पाया भी पकड़ सके, ईसा में ये मजाल नहीं है। उसके बाद ये जिल 18 के अंदर सफ़ा 233 में रूहानी खजान की सफ़ा नंबर 233 इसके अंदर कहता है के और देखो कि आज तुम में एक है जो उस मसीह से बढ़कर है, यानी मैं मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी जो पहले मसीह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, मैं उनसे बढ़कर यहाँ पर मौजूद हूँ और मेरा वजूद यानी ईसा अलैहिस्सलाम के से बढ़कर यहाँ पर मेरा वजूद रखता है। फिर इसके बाद इसने एक और जगह पर कहा कि गुलाम अहमद इससे बेहतर गुलाम अहमद है, हजरत मसीह के जिक्र को छोड़ो उससे बेहतर गुलाम अहमद है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम से बेहतर कहा कि आप इब्ने मरियम का जिक्र ना किया करो, अब उसे बेहतर में आ गए। इन सारी बातों के करने का ये दाफिल बला में जिल्द 18 में और इसी तरह जो है वो सफा नंबर 240 का ये थे मुझे दाफिल बला यही ठीक है। हाँ ये देखिए इसके अंदर इसने ये सफ़ा नंबर 240 है, किताब का नाम दाफिल बला है और ये जिल्द 18 रूहानी खजान कहता है जिंदगी बख्शिश जाम अहमद है क्या ही जिंदगी बख्श जाम अहमद है क्या ही प्यारा ये नाम अहमद है, लाखों अम्बिया मगर बखुदा सबसे बढ़कर मकाम अहमद है, बाग अहमद से हमने फल खाया मेरा बुस्तान कलाम अहमद है, इबन मरियम के जिक्र को छोड़ो उससे बेहतर गुलाम अहमद है, यानी जो गुलाम अहमद कादियानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से बेहतर है। तो ये वो दुश्मनी के असबाब थे अपने आप को बेहतर साबित करने के लिए ईसा अलैहिस्सलाम से मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी अखलाकियात की तमाम हदों को फलांग गया कि मैं उस मकाम पर आ जाऊं जो मकाम ईसा अलैहिस्सलाम का है, ये कौम मुझे वो मकाम दे दे। क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में उम्मत का जो अकीदा है वो उनके अदब एहतराम के साथ उनको अल्लाह के नबी होने की हैसियत से, लेकिन बात ये वाज़ेह रहे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वापस आने से खत्म नबूत के मसले पे फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि नबी की दो हैसियतें, एक होता है नबी मिन हैसु नबी और एक है उसका दायरा नबूत। ईसा अलैहिस्सलाम जब दुनिया से आकर चले गए उनका जो दौरानिया नबूत का दौरे नबूत है वो खत्म हो चुका है, अब वो दोबारा जब आएंगे वो मनसबे नबूत पर तो होंगे लेकिन अब दौरे नबूत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दौर अब खत्म होने वाला नहीं है। तो जब दौर इनका है तो उनके दौर में सारे नबी भी आ जाएं जो सबका गुजर चुके हैं, तब भी खत्मे नबूत के मसले पे फर्क नहीं पड़ता। खत्मे नबूत के मसले पर फर्क तब पड़ता है जब कोई नया नबी आकर नई नबूत वो जो नबियों की लिस्ट हजरत आदम से हजरत खातम अलैहिस्सलाम तक मुकम्मल हो चुकी है जो उसमें आकर इजाफा करना चाहे वो खत्मे नबूत के मुनाफी है कि नया नबी कोई नहीं आएगा जो उस लिस्ट में आकर इजाफा करे। सबका सारे भी आए मेराज की रात आकर नमाज पढ़ी आसल के पीछे फिर आ जाए कोई इससे खत्मे नबूत के माने में फर्क नहीं पड़ता। खत्मे नबूत के माने पे फर्क तब पड़ेगा जब सिलसिला नबूत को हम जो आप सिलसिले पे बंद हो चुका उसे शुरू करके दोबारा कोई नया नबी लॉन्च किया जाएगा। मिर्जा कादियानी वो है जो कहता है मैं दोबारा नबी और रसूल बनाया गया हूँ। इस सिलसिले में इसने ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी की फिर इंतहा की और ये मुल्फुज़ात अहमदिया वो किताब कहेंगे मुल्फुज़ात अहमद। अब इसकी दुश्मनी का अंदाजा लगाइए, ये मुल्फुज़ात अहमदिया इसकी जल्द 10 है और सफा नंबर है 60। इसको पर कहता है असल में हमारा वजूद दो बातों के लिए है, एक तो एक नबी को मारने के लिए, दूसरा शैतान को मारने के लिए। और इनकी ये बात 9 जनवरी 1908 के बदर इनका जो अखबार था उसके अंदर ये इनकी बात छप चुकी है,
जो मलफूजात की जिल्द 10 के अंदर सफा 60 पर मौजूद है। तो ये थी इनकी ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी के असबाब, कि ईसा अलैहिस्सलाम को सीट से हटाना, उनके जो जिंदा आसमानों पर मौजूद हैं उस सीट से उनको माजूल करना और करके मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को बिठाना। और ईसाइयों के साथ इनकी कादियानी की दुश्मनी नहीं है, यहूदियों से दुश्मनी नहीं है, दुश्मनी इनको ईसा अलैहिस्सलाम की जात से है। क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो वो इस्लाम की इज्जत है, इस्लाम की अजमत है, और कादियानियों का ये इस्लाम मुर्दा है, उनके यहाँ ये इस्लाम मुर्दा इस्लाम है। तो इस मुर्दा इस्लाम सीरतुल महदी में मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने अपने एक मुरीद को कहा कि क्या तुम मेरे बगैर मुर्दा इस्लाम पेश करना चाहते हो, यानी कि इस्लाम की जिंदगी। मिर्ज़ा कादियानी खुद को समझता है कि मैं इस्लाम की जिंदगी हूँ, मेरे मासवा ये इस्लाम मुर्दा है, इसलिए इसको जरूरी था कि ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी करे। कादियानियों की सबसे ज्यादा दुश्मनी, अब देखिए कादियानियों की सारी बहस का दारोमदार जो है वो इसी बात पे होता है कि ईसा अलैहिस्सलाम हयात नहीं, वो फौत हो चुके हैं, इसी बात पे। लेकिन अगर इस नजरिए की तनकीद की बजाय इसकी तारीख देख ली जाए, ये जो तुमने ये कहानी शुरू की है ये अंग्रेज दौर से पहले, तो इसका तुमने वो तसव्वुर नहीं था जो तुमने एक मसीह मौत की और मसीह मसीह की एक नई कौम को स्टोरी सुनाई है, इसका तो पहले कोई वजूद नहीं था। तो जब इस तर्ज पर बात होगी तो कादियानियों के पास कोई ना जाय रफ्तन ना पाए मानदन, चूंकि जिस शख्स को ये ला रहे ईसा अलैहिस्सलाम के मनसब पर उसके लिए किरदार वो इनके पास नहीं है, उनके पास ऐसा किरदार नहीं। अच्छा, जब इनसे कादियानी जहर का प्याला पी लेते हैं, लेकिन मिर्ज़ा कादियानी की शख्सियत और किरदार पर बात क्यों करते हैं? एक दफा बड़ा अजीब लतीफा हुआ, हजरत मौलाना अलामा खालिद महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने एक मुनाजरे में उनसे इन्होंने जब कहा कि आप मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का किरदार पेश करें, उसके किरदार पर बात हो, तो कादियानियों का जो आगे से मुरब्बी था उसने आगे से ये सवाल किया, उसने कहा कि आपके यहाँ तो कोई मसीह नहीं आ सकता, उम्मत में पैदा नहीं हो सकता, जब आपके यहाँ सीट ही खाली नहीं है, आप हमारे कागजात को चेक कर रहे हैं। तो कागजात को तो तब चेक किया जाता है जब सीट खाली है, तुम्हारे यहाँ तो सीट है ही नहीं। तो हजरत ने फरमाया आप हमारे एतबार से नहीं, आप अपने एतबार से कागजात चेक करवा दें, क्योंकि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी कहता है कि मेरे वजह इज़ाला हाम के सब तीसरे जिल्द ने, तीसरे जिल्द के अंदर ये सफा नंबर है इसका 295, इसके ऊपर इज़ाला हाम में मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी कहता है कि मेरे बाद एक तो क्या 10,000 मसीह भी आ सकते हैं, यानी सिर्फ एक मसीह की बात ना करें। ये इज़ाला हाम सफा 251 जी कहता है कि हाँ, ये सफा नंबर 251 है, इज़ाला हाम रूहानी फजाएं जिल्द 3, कहता है बार बार कहता हूँ कि एक क्या 10,000 से भी ज्यादा मसीह आ सकते हैं, और मुमकिन है कि ज़ाहरी जलाल और इकबाल के साथ भी आवे। यानी मिर्ज़ा कादियानी खुद मान रहा है कि नए 10,000 मसीहों के आने की गुंजाइश बाकी है। तो हजरत ने फरमाया जब 10,000 आ सकते हैं तो पहले अपने वाले के कागजात चेक करो, लिस्टें और भी निकल आएंगी, हमने और भी चेक करने हैं। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि कादियानियत मिर्ज़ा गुलाम कादियानी पे बात नहीं करती, जब भी बात करती है ईसा अलैहिस्सलाम से बात करती है, ईसा अलैहिस्सलाम के डिग्रेड करना, उन्हें मुर्दा साबित करना, उनके बारे में उनके अखलाकियात, उनकी जिंदगी पे तरह तरह के नाजेबा इल्ज़ाम लगाना, यह है पूरी कादियानी का मशगला। और इस मशगले के पीछे पूरी एक तहरीक है, एक इसके पीछे पूरी तारीख है उन फ्री मैसन्स की, उन लोगों की जो ईसा अलैहिस्सलाम की दुश्मनी में पेश पेश रहे, उन्हें ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी की। हम मुसलमानों का अकीदा बहुत साफ सुथरा और वाज़ेह है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सच्चे नबी है, नबी बरहक हैं, और वो कुर्बे क़यामत तशरीफ लाएंगे। उनकी दो मुहिमात का उनकी चार मुहिमात का ताल्लुक मुसलमानों के साथ है, एक मुहिम का ताल्लुक यहूद और नसारा के साथ है। यहूद और नसारा के साथ मुहिम वो है वलाकिन शुब्बिहा लहुम, उन पर इश्तबाह की जो चादर पड़ी हुई है, वो इश्तबाह में पड़े हैं कि ये कफारा हो गया, वो इश्तबाह में पड़े हैं जो खुदा के बेटे हैं, ईसाई इश्तबाह में पड़े हैं कि ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह के बेटे हैं। तो ये जो उनके इश्तबाह हैं, और यहूदियों का जो इश्तबाह है कि हमने उनको कत्ल कर दिया, हमने उनको सलीब दे दी, तो वो इस शुबे में पड़े हुए हैं। तो इन दोनों तबकों के शुबहात को जायल करने के लिए आएंगे, और मुसलमानों के लिए फायदा ये होगा उनके आने का, वो दज्जाल को कत्ल करेंगे, इस दुनिया को अदल इंसाफ से भर देंगे, और जो है वो इतना माल दुनिया में तकसीम करेंगे कि दुनिया में कोई माल लेने वाला नहीं मिलेगा, और वो यहूदियों और ईसाइयों के जो इस दौर के बनाए हुए मुतबर्रकात और मुकद्दसात हैं इनको ख़त्म कर देंगे, कि खंजीर को कत्ल कर देंगे, सलीब को तोड़ देंगे। वो इन मुहिमात के सर अंजाम देने के लिए आएंगे, और कादियानी इन मुहिमात के मुखालिफ इसलिए हैं कि ये यहूदियों के ले पालक हैं, ये उनके नज़रिए पे चलने वाले हैं, इस बुनियाद पर इनके जो है वो ये ख्यालात हैं।
ईसा अलैहिस्सलाम की दुश्मनी में पेश पेश हैं। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी से लेकर आज तक आप किसी कादियानी को छेड़ लें, उसकी बहस का सबसे दारोमदार ये होगा किसी ना किसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम को मुर्दा साबित कर दें। मिर्ज़ा कादियानी को जिंदा साबित नहीं करेंगे, उसकी ज़िंदगी से ने कोई गर्ज नहीं है। वो कहाँ मरा, कैसे जिंदा रहा, उसकी ज़िंदगी से इस दुनिया की वाहिद उम्मत है जो अपने नबी की सीरत से लाताल्लुक और अपने नबी की सीरत को अपने लिए बायस शर्मिंदगी समझती है, बायस आर समझती है। इसलिए ईसा अलैहिस्सलाम के पीछे हाथ धोकर पड़े रहते हैं। अल्लाह ताला इनके शर से और इनके फितने से उम्मत मुस्लिमा को महफूज फरमाए। अभी बाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी कुछ सवालात हैं, इन सवालात के जवाब आपकी खिदमत में पेश किए जाते हैं। ये मुख्तलिफ सवालात हैं। एक सवाल हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में किसी दोस्त ने पूछा था कि अंग्रेज ईसाई थे तो उनके दौर में मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने ईसा अलैहिस्सलाम की इतनी तौहीन कैसे कर दी। ये जो मैंने मिसाल के तौर पर अर्ज किया, मुख्तलिफ ये सवाल आम चलता है कि ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में ईसाइयों ने इसने कैसे हिम्मत कर ली। तो इसका जवाब खुद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने अपनी किताब तरियाकुल कुलूब रूहानी खजान जिल्द 15 के अंदर दिया है। रूहानी खजान जिल्द 15 ने सफा नंबर 490 पे मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने इसकी वजाहत की। यहाँ पे दो बातें जहन में रखी। जिस वक़्त मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने दावा नबूवत किया था, उस वक़्त बरतानिया का वज़ीर आज़म था बेंजामिन डिज़राइली। ये बेंजामिन डिज़राइली वही था जिस यहूदी वज़ीर आज़म था, इसने जाकर मिर्ज़ा गुलाम अहमद इसी ने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के सर पे बरतानवी नबूवत का ताज रखा था। क्योंकि यहूदियों की जो ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी है वो कोई ढकी छुपी नहीं है, यानी यहूदी ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल के मुद्दई हैं, उनको सलीब पर लटकाने के मुद्दई हैं। तो जब इतना बड़ा ईसा अलैहिस्सलाम का दुश्मन बरतानिया का वज़ीर आज़म होगा तो ऐसे लोगों को लॉन्च करेगा जो ईसा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी करें। नंबर दो, यहूदियों ईसाइयों का जो पूरी दुनिया में इनकी सियासत है ये गैरत से महरूम सियासत। अगर इनमें गैरत होती तो ईसा अलैहिस्सलाम अगर इनके नज़रिए के मुताबिक उस दौर में सलीब पर चढ़ा दिए गए तो ये खुद वहाँ पर क्या कर रहे थे। जिन्होंने खुद बकौल अपने ख्याल के जब हेरोडिस बादशाह फांसी चढ़ा रहा था और ये छुप छुप कर देखते रहे, जैसे वो इनका जो वाक्य करबला बयान करने वाला मक्तल हुसैन देखने वाला भी पत्थर की ओट पे बैठा सारा कुछ देखता रहा और उसमें भी जरा गैरत नहीं है कि खानदान अहले बैत शहीद हो रहा है और मैं जाकर वहां पर अपनी जान दे दूं। ऐसे ही ये जो सारी कहानी इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम की ईसाइयों ने नकल की है कि उनको फांसी दे देगी, तो तब इनकी गैरत कहाँ थी। जिन्होंने तब गैरत नहीं की वो अब क्या करेंगे, उनसे क्या उम्मीद रखी जा सकती है। नंबर तीन, आजकल की दुनिया की पूरी ईसाइयत इनका जो मिशन है वो दुनिया पे हुकूमत कायम करना है, वो दुनिया के ऊपर अपना यानी निज़ाम ममलकत कायम रखना, उसके लिए वो किसी भी नज़रिए की किसी भी सोच की कुर्बानी देने के लिए तैयार है। और ईसा अलैहिस्सलाम के अदब एहतराम की कुर्बानी देना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। उनको अपना तसल्लुत और हुकूमत चाहिए, दुनिया के मफादात चाहिए। ईमानी गैरत सिर्फ अल्लाह ने मोहम्मद अरबी वसलम की उम्मत को अता फरमाई है। आप पिछली उम्मतों का हाल देख लें, इज़हब अंता व रब्बुक फ़क़ातिला। मूसा अलैहिस्सलाम कहने उनकी कौम ने कहा आप जाइए और आपकी कौम आप जाकर आपका रब जाए दुश्मनों से लड़े, हम ये काम नहीं करेंगे। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का हाल यह है कि जब आप सल्लम ने सहाबा से मशवरा किया हज़रत मिक़दाद बिन अस्वद गालिबन रज़ी अल्लाह तआला ने क्या कहा था जंग बदर में, अल्लाह के रसूल आपका अगर हम कहते हैं कि क्या करेंगे, आप मैदान जंग में निकलेंगे हम आपके सामने से लड़ेंगे, दाएँ से लड़ेंगे बाएँ से लड़ेंगे, कि अगर हत्ता कि आप हमें समुद्रों में भी कूद जाने का हुक्म देंगे तो हम बिला चूनो चुरा कूद जाएंगे। तो ये ईमानी गैरत सिर्फ मोहम्मद अरबी सिर्फ उम्मत का खासा है, ये ना तो आजकल के ईसाइयों के नसीब में है ना यहूदियों के नसीब में। और कादियानी तो वैसे ही गैरत प्रूफ मजहब है, इनके करीब से भी गैरत नहीं गुजरती। तो अब असल सबब क्या था, मिर्ज़ा कादियानी ने जो ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन की तो इसका असल सबब खुद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने बयान किया है। आज इस सबब को समझने की ईसाइयों ने कैसे इसको बर्दाश्त किया, ईसाई हुकूमत में ये इतनी ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन कैसे करता रहा, तो अब उसकी इसने खुद वजह जो उसने बरतानवी हुकूमत ईसाई हुकूमत ईसा के खिलाफ बदज़ुबान की, अब उसकी वजह इसने खुद ये रूहानी खजान जिल्द 15 तरियाकुल कुलूब का है सफ़ा नंबर 362 और ये रूहानी खजान का सफ़ा नंबर 490। इसमें कहता है कि जब मुझे ऐसी किताबों का पता चला अखबारों और किताबों और अखबारों से जिनमें हमारे नबी की नस्बत गलत अल्फाज किए गए थे अखबार, हाँ ये कहता है कि एक नूरफशा नामी एक पर्चा निकलता था लुधियाना से, उसमें हमारे नबी के बारे में बड़ी गंदी तहरीरें शाया हुई, मुआज़ल्ला कहा गया शख्स डाकू था, चोर था, जनाकार था और सदहा पर्चों में शाया किया गया शख्स अपनी लड़की पर बदनीति से आशिक था और बीहुमा झूठा था, लूटमार और खून करना इसका काम था। तो मुझे ऐसी किताबें पढ़कर मिर्ज़ा गुलाम कादी कहता है मुझे अंदाज़ा हुआ, दिल में अंदेशा पैदा हुआ
मुबादा मुसलमानों के दिलों पर जो एक जोश रखने वाली कौम है इन कलिमात का कोई सख्त इश्तियाल देने वाला असर पैदा हो, तब मैंने इन जोशों को ठंडा करने के लिए अपनी सही और पाक नीयत से यही मुनासिब समझा कि इसे आम जोश को दबाने के लिए हिकम पे अमली यही है कि इन तहरीरात का किसी कदर सख्ती से जवाब दिया जाए ताशरीउल गज़ब इंसानों के जोश फरोह हो जाए और मुल्क में कोई बदअमनी पैदा ना हो। तब मैंने बिलमकाबल ऐसी किताबों के जिनमें कमाल सख्ती से बदबानी की गई थी, चंद ऐसी किताबें जिनमें किसी कदर बिलमकाबल सख्ती थी वो मैंने लिखी, क्योंकि मेरे कॉन्शंस ने कथित तौर पर मुझे फतवा दिया कि इस्लाम में जो बहुत से वहशियाना जोश वाले आदमी मौजूद हैं इनके गैज़ो गज़ब की आग बुझाने के लिए ये तरीक काफ़ी होगा, क्योंकि इब्ज़ो मुआवजा के बाद कोई गिला बाकी नहीं रहता। सो ये मेरी पेशबिनी की तदबीर सही निकली और इन किताबों का ये असर हुआ कि हजार हा मुसलमानों के जोश ठंडे हो गए। ये मिर्जा कादियानी ने ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ अंग्रेज की हकूमत को बचाने के लिए गुफ्तगू की थी कि मैं ये गुफ्तगू करूंगा तो जो ईसाई पादरियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तोहीन की है, उनकी बेअदबी की है, उसके बदले में मुसलमान इश्तियाल में आए हुए हैं, उस इश्तियाल को रोकने का यही तरीका कि मैं भी कुछ इश्तियाल में लिख दूं ताकि बराबर की सतह हो जाए, मुसलमान ठंडे हो जाएं और अंग्रेज के खिलाफ कोई कदम ना उठाएं। ये चालाकी और साजिश थी अंग्रेज की हुकूमत को बचाने के लिए। दूसरा सवाल, ये लफ्ज कादियान है या कादियान, इसकी वजाहत कर दें। तो इस पर एक तो हमारे अलजीज मीडिया पर इसका पूरा क्लिप मौजूद है जिसमें मजीद भी इसमें यानी लिखा हुआ तफसील से। एक बुनियादी बात समझ लें कि ये कादियानी ये मौजा कादी से बना है। कादी थे, ये केवड़ा फरोशों की बस्ती थी। ये केवड़ा एक अजीब से शक्ल का फल होता है, तो उसकी बस्ती थी, ये लोग केवड़ा फरोशी करते थे जिसको ये मौजा कादी कहते हैं। ये काजी काजियान नहीं है कि ये काजी उल कुजात का खानदान यहाँ पर आबाद था। ये केवड़ा बेचने वाले जो खांचा फरोशों का खानदान जहाँ पर रहता था उसको मौजा कादी कहते थे, उस वजह से इसको कादियान कहा जाता था। तो मौजा कादी से ये कादियान बना। कादियान को फिर इसने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने पैसे देकर उनके महकमा डाक और रेलवे का नाम काजी कादियान मोटे काफ के साथ करवाया, इसको काफ कशिश से इसका नाम हटवाया। इसकी वजह ये थी कि कादियानी कादा यकीद बनता है फ्राडिया और मक्कार, और कादियानी यहाँ पे इसमें फाइल का सीगा नहीं है बल्कि जैसे कादियान फ्राड की जगह की तरफ इसकी या नस्बत की लगा दी कि जो फ्राड की जगह वाला आदमी है ये वो फ्राडिया शख्स है। तो इसलिए इसने बहुत कोशिश नाम को अपने से हटवाया, और बल्कि आज हमारे मुसलमानों को समझ नहीं आती करे काफ लिखने में क्या हर्ज है। इसका हर्ज है ये मजमू इश्तहारात में। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी और कादियानी को जब छोटे काफ से लिखें तो इनको बड़ी तकलीफ होती है और उनको तकलीफ होनी भी चाहिए, और मैं मुसलमानों से दरखास्त करता हूँ कि कादियानी हमेशा छोटे काफ से लिखें। काफ छोटे जिसको काफ कुत्ते वाले भी कह सकते हैं, कराची वाले भी कह सकते हैं, या काफ कशिश वाले भी कहें, जो भी कहें, तो ये वो उसी काफ से जो कादियानी है। और मिर्जा कादियानी ने अहल हदीस मसलक के बहुत बड़े आलम मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी साहब जो कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के किसी दौर में बहुत, जब ये इसने एलानिया नबूत का दावा नहीं किया था तो आपस में बड़ा याराना था, इनका दोस्त थे, उनको पर इसने मुकदमा कायम किया। इस बुनियाद पर ये मजमू इश्तहारात जिल्द दोम के अंदर सफा 241 पे ये मुकदमा 21 नवंबर 1898 को इसका यानी वो मामला हुआ। और कह रहे गुरदासपुर के जो जनरल थे सिटी मजिस्ट्रेट, उसने 24 फरवरी 1899 को इसका फैसला किया। और वो मुकदमा क्या था कि कह रहा इसने इससे इकरार लिया गया कि ये मुझे दज्जाल काफर कज़्ज़ाब भी नहीं कहेगा और कादियान को छोटे काफ से नहीं लिखेगा, कादियान को छोटे काफ से नहीं लिखेगा। ये इबारत है इसकी मजमू इश्तहारात की। यानी मिर्जा कादियानी को इस बात से इतना गिला और परेशानी होती थी कि वो छोटे काफ से लिखने वाले पे पर्चा करवा देता था कि छोटे काफ से लिखना वरना जो है ना वो जेल आपको भुगतनी पड़ सकती है। तो आज भी कादियानियों को सबसे ज्यादा तकलीफ छोटे काफ से कादियान लिखने में होती है, तो मुसलमानों को इस बात को लाजम पकड़ना चाहिए। ये दूसरा सवाल, कादियानी कहते हैं कि आप भी तो इमाम आजम अबू हनीफा को मानते हो, हम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को अपना इमाम मानते हैं, जब दिल में, ये भी आज एक ग्रुप में सवाल हुआ था, तो नबी माने तो इस्लाम तो जाहिर का मुकल्लफ है, अगर हम जाहिरन मिर्जा को नबी ना कहें, दिल में नबी कहते रहें और लेकिन जाहिरन सिर्फ एक इमाम माने तो क्या हर्ज वाली बात है। हर्ज है इसलिए कि जिस शख्स का खुद कुफर वाजे हो और उस अपनी किताबों में सराहतन ये बात वाजे कर दी हो कि हम नबी और रसूल हैं और सच्चा खुदा वही खुदा है जिसने कादियान में अपना रसूल भेजा, जिसके ये दावी हों
और वो खुद काफिर हो चुका है। ऐसे काफिर को ईमान मानना तो बहुत दूर की बात, ईमान मानने से काफिर हो तो बहुत दूर की बात है, उसको सिर्फ मुसलमान माने तब भी बंदा काफिर हो जाता है। इमाम और नबी मानना, दिल में माने जाहरन माने तो उनके साथ बंदा खुद काफिर हो जाता है। बाकी यह है कि हम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को नबी तो क्या, करोड़ों इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह जैसे बुजुर्ग जो मुत्तकी लोग भी आ जाएं किसी सहाबी के बराबर भी नहीं समझते, उसके कदमों की खाक के बराबर भी नहीं समझते रुतबे के एतबार से। नबी से तो बाद में रुतबा सहाबा का है, सहाबा के मुकाबले हम अबू हनीफा को नहीं समझते, चाहे जाकर नबी के मद्दे मुकाबले समझें। हजरत इमाम आदम अबू हनीफा रहमतुल्लाह गैर मनसूस इज्तिहादी मसाइल में उम्मत के मुक्तदा हैं और उनकी हैसियत सिर्फ एक चिराग की है, उम्मत को रास्ता दिखाने की है। वो हमारे निशाने मंजिल नहीं है, मंजिल रसूलुल्लाह की जात है, हम उसी मिल्लत का हिस्सा हैं। अबू हनीफा की बात मानकर मोहम्मद अरबी की मिल्लत से बंदा नहीं निकलता। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की एक बात मानकर भी उसके पीछे चलने वाला मोहम्मद अरबी की उम्मत से निकल जाता है, इसलिए वो कुफार हैं। और अबू हनीफा का मानना ये कुफर नहीं है क्योंकि हमने उनको नबी नहीं माना। दूसरा सवाल है, क्या चार नबी जिंदा हैं, दो आसमानों में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत इदरीस, क्या चार नबी जिंदा हैं यानी दो आसमानों में, एक हजरत ईसा हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम और दो जमीन में हजरत खिजर हजरत इलियास अलैहिस्सलाम, तो फिर एक ही की जिंदगी पर हम इतनी बात क्यों करते हैं ईसा अलैहिस्सलाम पे, बकिया चार नबियों के बारे में बात क्यों नहीं करते। तो बात समझ लें, चार नबियों के जिंदा होने में सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम जो नबी ऐसे हैं जिनका जिंदा होना किताबुल्लाह और सुन्नत मुताहरा अहादीस मुबारक उम्मत के जुमा इन नसूस से साबित है। अल्लाह ने खुद उनके बारे में उनकी मौत की नफी की है कि वो कत्ल नहीं हुए, सलीब दे दिया गया, अल्लाह ने उनको उठा लिया। और फिर खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं अहले किताब इल्ला लयूमिनन्ना बिही क़ब्ला मौती, कि उनकी मौत से पहले पहले अहले किताब सब के सब ईमान ले आएंगे। तो ये सारी रवायात फिर अहादीस मुबारक में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामत। फिर इसी तरह उम्मत का इजमा इस बात पर है जैसा कि फिकुल अकबर में मुल्ला अली काली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है और इस तरह और भी दीगर कुतुब में है कि उम्मत का इजमा इस बात पर कि ईसा अलैहि सलाम जिंदा आसमानों पर मौजूद है। एक मसला उम्मत के इजमा से तवातुर से सुन्नत मुतवात्रा से साबित है और एक के बारे में सिर्फ इसराइली रवायात हैं, ये भी वो भी हजरत इदरीस के बारे में है कि उनको रिफत मकानी हासिल, उनके रफा जिस्मानी पर रवायत नहीं है। हजरत इलियास के अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान पाक में उनका तज़किरा मौजूद है, लेकिन ईसा हजरत इलियास के जिंदा होने के बारे में कोई सही नस्से कती या कोई मुतवातर हदीस मौजूद नहीं है। हजरत खिजर वो नबी नहीं थे, मुहक्के कौल के मुताबिक वो नबी नहीं थे, ठीक है, वो आलम शरीयत के वो नबी नहीं थे। तो इसलिए ये चार नबियों के जिंदा होने वाला अफसाना ये कादियानियों का घड़ा हुआ है। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी इस अफसाने का ज्यादा फैलाने वाला है, बल्कि वो तो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी कहता है कि वो जिंदा आसमानों पर मौजूद है। उम्मत मुस्लिमा का अकीदा सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में है और बाकी जिंदा के सारे भी जिंदा हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए कि हमारा अकीदा हमारे जो उनकी जिस नबी की जिंदगी के साथ हमारे मामलात वाबस्ता हैं वो ईसा अलैहिस्सलाम है, हजरत इलियास खिजर या हजरत इदरीस नहीं है, इसलिए उनके जिंदा होने ना होने का हमें फर्क भी नहीं पड़ता। अगर ईसा अलैहिस्सलाम फौत नहीं हुए तो उनकी बशारत मुबशर बिरसूलिन याती मिम्बाद इस मुहन कैसे पूरी होगी, इसलिए कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत होंगे तो मिम्बादी वाली बात पूरी होगी। जी इस सवाल में साहिल ये पूछना चाह रहा है कि जब अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मुबशर बिरसूलिन याती मिम्बादी इस्मुहु अहमद, कि ईसा अलैहिस्सलाम मेरे बाद नबी आएंगे उनका नाम अहमद होगा, तो बात तभी बनता है जब वो फौत हो चुके हों, तो ये बात ही गलत है कि मिम्बादी का इतलाक तब होता है जब बंदा फौत हो चुका हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए थे और वहां पर जब वापस आए तो उनकी कौम ने बिछड़े की पूजा शुरू कर दी थी, गाय के बच्चे की पूजा शुरू कर दी, तो उन्होंने इस पर नाराज हुए और फबे समा खलक तुमूनी मिम्बादी, ये बहुत बुरी चीज है तो मेरे बाद लेकर आए, तो क्या वो फौत हो गए थे जिन्होंने आकर ये जुमला कहा। तो मिम्बादी का लफ्ज जो है ये वफात पे दलालत नहीं करता, इसलिए सूरह आराफ के अंदर है और ये आयत नंबर 150 है पारा 9, इसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिम्बादी का लफ्ज अपने कोह तूर में जाने वाली बात को कहा है। इस तरह ईसा अलैहिस्सलाम भी आसमान पर गए हुए, उनके जाने से जो है वो उनका मौत साबित नहीं होती। जी भाई मेरा ख्याल ये सब सवाल हो चुके हैं। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।